अब देखिए ये जो दवा है एलेक्स जूनियर, ये बहुत ही प्रचलित दवा है। आमतौर पर जब भी किसी को खांसी होती है, ख़ासतौर पर बच्चों को, तो ये दवा दी जाती है। लेकिन ये देखिए ये जो कॉम्बिनेशन है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन, इस कॉम्बिनेशन की जो दवा है ये 5 साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं ये सिरप देनी चाहिए। बाकायदा 2022 में जब गाम्बिया में एक मामला आया जिसमें कई सारे बच्चे की डेथ हो गई थी, तब उसके बाद में भारत सरकार ने पत्र लिखकर ये कहा कि अगर इस तरीके की दवाइयाँ इस कॉम्बिनेशन से मिलती हैं तो उन पर चेतावनी लिखी होनी चाहिए कि इस कफ सिरप को यानी खांसी की दवा को 5 साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं दी जानी चाहिए। लेकिन अब आप देखिए इस पूरे रैपर में कहीं नहीं उस तरह की वार्निंग दी हुई है। और अब आप सोचिए कि 2022 में भारत सरकार ने चिट्ठी जारी की, लेकिन उसके बावजूद इन दवा कंपनियों के ऊपर उसका कोई असर नहीं पड़ा। और ना सिर्फ इन दवा कंपनियों पर बल्कि बहुत सारे डॉक्टरों तक को नहीं पता है कि ऐसी दवाओं को 5 साल की कम उम्र के बच्चों को नहीं देनी चाहिए।